नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डेकी पटेल। बार फिर स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल रामपुर राजा गौट फार्म चैनल के अंदर। दोस्तों मैं जैसे कि दिखा रहा हूँ कि गर्मियों का मौसम काफ़ी तेज़ी से टेम्परेचर हाई हो रहा है और मैं जानता हूँ मेरे सभी बकरी पालकों ने हरे चारे की व्यवस्था कर ली होगी। नहीं की है तो अभी भी देर नहीं है। चारे बो दें, मकचरी बो दें या कुछ में पेड़ घास बो दें, जो भी है बहना है सही बो दें। देखिए मैं अभी दिखाना चाह रहा हूँ ये भूसे की सांदी जो अच्छे से खा रही हैं। इसमें चोकर वगैरह सारी चीज़ पालिश और चोकर मिला हुआ है इसमें, और इसमें हल्का फुल्का नमक और 1-2 चम्मच हल्दी भी डाल सकते हैं, जिसका इस समय जानते होंगे कि पीपीआर की जो समस्या सबसे अधिक होती है, क्योंकि गर्मी के मौसम में ही पीपीआर होता है ना। सर्दी हाई टेम्परेचर में बाहर धूप रहती है और अंदर एक बार के लिए जो भी आपका बाड़ा बना हुआ है अंदर, उसके अंदर भपका निकलता है, गर्मी निकलती होती है रूम टेम्परेचर का, तो उस वजह से इनकी जुकाम हो जाती है। तो दोस्तों मैं जैसे बता रहा हूँ कि हरे चारे के लिए मैंने अभी ये जामुन के पत्ते लगा दिए हैं। देखिए लाइन से अपने बाड़े के साथ साथ ये यहाँ से वहाँ तक। और सबसे पहले मैंने जामुन के पत्ते ही खिलाए थे, और जब इनकी वहाँ से इंद्रियाँ हट गई, अच्छा हट गई जामुन के पत्ते खाने से, तब मैंने इन्हें भूसे की सांदी डाल दी। अब जो देखिए भूसे की सांदी आराम से खा रही हैं और बिल्कुल चाव से खा रहे हैं भूसे की सांदी। और इसका तात्पर्य है कि अपना ये लीवर टॉनिक का भी काम करता है, पेट का हाजमा भी सही करता है। और भी लगातार मैं जानकारी वीडियो के माध्यम से देता रहता हूँ। जब भी कोई दिक्कत होती है तो मैं अपने वीडियो के माध्यम से देता हूँ। जैसे कि ये बकरी बीच में एक बीमार हुई थी, काली वाली मेरी, और इसका मैं दिखाऊंगा कि कैसे क्या हुआ था। कि इसका जो साइड में वीडियो देख रहे हैं आप, कि ये देखिए बिल्कुल किनारे से खड़ी हुई है और चारा वगैरह नहीं खा रही है। इसका मैंने क्या ट्रीटमेंट किया था वो भी मैं बता दूं। तो इसके लिए सबसे क्या है, इन्फेक्शन हो जाता है अगर चारे से। गाभिन प्रेग्नेंट भी थी तो प्रेग्नेंट में सबसे पहले ध्यान रखना होता है मेडिसिन का, कि कोई भी ऐसी मेडिसिन ना दें जिससे कि बकरी को नुकसान हो या हमारे बच्चे मेमने को नुकसान हो। और बाड़े की बकरी की पूंजी ही सबसे बड़ी हमारी जो पूंजी है वो मेमना है, बच्चा है इसका। तो उसके लिए हम बता दें कि हमने क्या दिया था। इसका टेम्परेचर लिया था, टेम्परेचर एकदम नॉर्मल आया था। टेम्परेचर नॉर्मल के बाद हमें इसका सही लगा, फिर हमने देखा कि इसे खांसी भी हो रही है, और खांसी के साथ साथ फिर हमने देखा इसके टेम्परेचर बुखार वगैरह नहीं है, और लेकिन खाना पीना ये छोड़ चुकी है, लेकिन प्रेग्नेंट थी। तब हमने अपने अनुसार इसका ट्रीटमेंट किया। इसके लिए सबसे पहले ताकत का इंजेक्शन दिया, मल्टीविटामिन का इंजेक्शन दिया, और फेनारीराम का जैसे कहते हैं एविल का इंजेक्शन दिया। और तीसरा इंजेक्शन जो हमारा सबसे मेन अहम इंजेक्शन था वो था मोनोसेफ 1 mg। मोनोसेफ 1 mg 3 दिन लगातार आपको देना था, जिससे कि उसका जो भी किसी प्रकार से कोई इन्फेक्शन है तो वह ख़त्म हो जाए। या इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है तो एकदम बकरी चरने लगती है। जैसे कि आप जो दूसरे वीडियो देखते हैं, जिसके दूसरे दिन मैंने हरा चारा खिलाया है, और वीडियो में आप देख पा रहे होंगे कि लगातार ये देखिए कैसे चारा खा रही है। और ऐसे ही जानकारी मैं लगातार देता रहता हूँ, कौन कौन से अपडेट आपको चाहिए और वीडियो के माध्यम से जानना चाहते हैं तो कमेंट्स कीजिए। हम उसके ऊपर आधार के ऊपर हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे। दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट्स करें, शेयर करें, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।